नमस्कार। क्या आप भी बनना चाहते हैं एक पावरफुल पत्रकार और कमाना चाहते हैं हर महीने अच्छा इनकम? तो अब मौका है आपके पास। रीड न्यूज़ के साथ जुड़िए और बनिए हमारे ऑफिशियल पत्रकार रिपोर्टर। यहां आपको मिलेगा हर विज्ञापन पर 50% तक कमीशन, हर वायरल खबर की कमाई का 50% हिस्सा, यानी जितनी मेहनत उतनी कमाई, सीधी और पारदर्शी। सिर्फ इतना ही नहीं, हम आपको देंगे पूरी मीडिया किट, प्रोफेशनल ट्रेनिंग, हर कदम पर सपोर्ट, ताकि आप बिना किसी अनुभव के भी एक सफल रिपोर्टर बन सकें। योग्यता क्या है? आपकी शिक्षा कम से कम 10वीं पास होनी चाहिए और आपके अंदर होना चाहिए सीखने का जुनून और बोलने का आत्मविश्वास। अगर आप अपने शहर में नाम कमाना चाहते हैं, अपनी पहचान बनाना चाहते हैं और मीडिया की दुनिया में आगे बढ़ना चाहते हैं, तो देर मत कीजिए। आज ही रीड न्यूज़ से जुड़िए और शुरू कीजिए अपनी नई कमाई और पहचान का सफर। नियम और शर्तें लागू। रीड न्यूज़ अब हर आम आदमी भी बन सकता है पत्रकार।